इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं हमिंग बर्ड के बारे में, तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखें। तो क्या आप जानते हैं हमिंग बर्ड का दिल 1 मिनट में कितना बार धड़कता है? तो अगर आप नहीं जानते तो बता दें, हमिंग बर्ड का दिल 1 मिनट में 1200 बार धड़कता है। Oh my God! कमेंट में ये जरूर बताइएगा कि आपका दिल 1 मिनट में कितनी बार धड़कता है। और हमिंग बर्ड दुनिया का सबसे छोटा पक्षी है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई और कुछ नॉलेजफुल लगी तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।